methods to include this session. And some of you also may be knowing how to calculate income tax and salary, and some of you also may be doing also at institute level or at your office level. Yeah, even if for your personal income tax calculation also you may be doing. Okay, so that means most of us are familiar with the concept of income tax. So we are also not experts in delivering this session. Still, we'll try to make the session very, very simple and very, very, means you can understand it easily. And this theoretical part, I will just at a brief, I will show you. After this, one practical session will be conducted simultaneously. This session will be delivered one of my colleague of NRRA Cutter. When I was at NRRA Cutter, there one of my colleague was there dealing with income tax and salary matters. So I have requested him to go for the practical session. He is here with us. So salary part, this theoretical part, just I will show you. After this, practical part. Okay, so we'll try to conclude the session by 5. If please keep quiet. Mayur, sabko unmute kar dijiye. Mute. Sabko mute kar dijiye. Mayur, sabko mute kara dijiye. So this is, as I told you, income tax on salary. So as regards tax, it is deducted, yeah, it is payable on various type of income. Means salary income, income from house property, income from capital gain, so many things are there. But mainly, we will be discussing income tax and salary. Then you see, whosoever be the employer, every employer is supposed to deduct tax at source, what you call TDS. At the time of making payment, the DDO in our institute, DDO is responsible for deducting tax at source. Okay. He knows, DDO knows your gross salary. Yeah, whatever deduction also, he also knows. So considering your gross salary deduction, DDO is supposed to deduct the tax from your salary. And afterwards also, return, timely return also is to be filed out of the tax deducted by DDO. Then these are the rates you may be knowing. These are the income tax rate, current session rate. This for the financial year 2023-24. This is the financial year. This is the basis on which tax is calculated. This is the rate. That means we are falling under this category, individual below 60 years. For us, the tax at this rate is being deducted and deposited into government treasury. Okay. This is under old. Achha, right one is under new, but by mistake it is again written as old. This is under old regime, like individual below 60 years, this is the tax rate. Individual more than 60 and below 80, this is the rate, this column. This tax, anyway, it will be set to you, this PPT. This is the rate only. Just the very only here. One star mark is given, you see. Here, star mark. What does that tax star mark denotes? That is a tax rebate of rupees 12,500. Available under section 87A, tax rebate. These are the component of salary. Everybody know all whatever we are getting, basic salary, DNS allowance, transport allowance, house rent allowance, any honorarium, any children education allowance, overtime allowance, leave encashment at the time of LTC. These all are taxable. Of course, there are certain allowance
which are being run by the employees posted at the difficult areas. So some allowances are exempted, like the employees who have been posted at Northeastern, Andaman, for them, certain allowances are exempted. So that is no need to deduct tax on that. Means your total income minus exempted income, that income has to be shown as exempted income. Means first of all, you have to take it as income under gross salary. Then after that, you have to show it as your under exemption category. In the Northeastern, maybe special duty allowance, SDA. SDA is there. Yes, special compensatory allowance. It is there. Andaman also, some Andaman Nicobar Island allowance, something is there. Certain allowances are exempted for the purpose of income tax. Means on those income, though it is payable to us, but tax is not payable on that items. These are the means items. Non-inclusion as salary means on these items, means it will not be included under a salary category. Like whatever you are getting as TA on account of tour or transport, composite hill compensatory allowance, any compensatory in your border area allowance, remote area locality allowance, tribal area allowance, like these are the non-inclusion as salary. Okay, means salary ka jo basic part hota hai, basic DA, housing allowance, transport allowance, wo sab jata hai, ye kuch apka exempted category mein bhi jate hai. These are fully exempted, means this under this income, no tax is payable, like any pension received by an individual who has been in service and has been awarded gallantry award, family pension ka upar no taxation. CBP at the time of retirement, no tax. Cash equivalent of leave salary on quitting service means leave encashment. LTC, leave travel concession. Income received from Sukanya Samruddhi accounts like this. This is your fully exempted income. Then house rent allowance. Even if we are getting house rent allowance, to some extent it is exempted and something is chargeable. So what is that? So you see, this ABC is written here. The lowest of anyone is exempted. The wrong belief is that whatever the rent they pay is actually exempted from their income. Means whatever house rent allowance we are getting, not everything is exempted. That is one formula is there. Some of us may be knowing the formula. So what is the formula? The amount of the exemption is least of the following. Means this ABC, which will be the least, that will be exempted. Means actual HR received during the year, during the financial year and assessment year. Actual HR received, then rent paid in excess of 10% as salary. What is your actual rent that you are paying to your landlord if you are living in a rented house? Actual rent. Please keep quiet. Actual HR receipt, one. Number two is rent paid in excess of 10% of salary for the year. Means throughout the year, whatever rent you have paid, and throughout the year, what is your 10% of salary? Means What is the difference between that? Rent paid in excess of 10% salary. That means rent paid for the whole year minus 10% of salary for the whole year. What is that amount? Then 50% of the salary if the residence is at Mumbai, Kolkata, Delhi or Chennai or metro city there. 50% of salary and 40% of salary in case of other location. Here salary means this 50% of salary or 40% of salary, what does it mean? Salary means basic plus DA. That will be salary. So again, 50% of salary for the whole year. Okay. You see, out of the above three, whichever will be the lowest, that lowest amount will be exempted from the house rent allowance. Okay. Means actually HRA, how much HRA will be taxable? That will be decided
on the basis of this ABC. Okay. The next, these are the important terms. SSC is the person on whose income tax is payable. Yourself, myself, whosoever are the government employees, they are known as SSC. Assessment year is next year to the financial year. Means this is the financial year. Current financial year is 2023-24, current financial year. So if at all we'll be paying tax for the current financial year, that is 2023-24, but every time it will be known as, by assessment year only it is known as. Though we'll be paying tax for the income of the current financial year, that is 2023-24, but every time it will be known as assessment year, means the tax on the assessment year, which assessment year it relates. That means what I mean to say is that the financial year of 23-24 is nothing but it is same, it is known as the assessment year 2024-25. Means the current financial year, though tax is payable on this financial year, but it will be known as the tax is related to the assessment year 2024-25. It means 1 year, next year you can tell. It is the, means in the income tax purview, one is assessment year, previous year. Assessment year, you can tell next year, 2024-25. Previous year is, 23-24 is known as previous year. That means here, though income tax will be calculated of the income of the financial year 2023-24, but when assessment year will be asked, which is the assessment year, but here assessment year will be known as 2024-25, not 2023-24. 2023-24 will be known as previous year. Then residential status, every time our residential status should be Indian income. Then gross total income, whatever total salary we are getting, may be taxable or non-taxable or partly taxable or partly exempted, that total will be known as, total will be termed as gross total income. Then deduction, whatever deduction we are making, like standard deduction, like entertainment, professional tax. So these are deduction, or some maybe your ATCC or other deduction there. So the difference will be taxable income, gross total income, deduction, total income. Then again you come to rebate, something savings, then taxable income will come into picture. Okay. Then assessee, as I told you, as per Income Tax Act 1961, unless the context otherwise requests, the term assessee means a person by whom any tax or any other sum of money is payable under this act. Who is going to pay the tax? He is known as the assessee. Then assessment year. Assessment year means the period starting from April 1 to 31st March. It is generally starts from the 1st of April and ends on 31st of March of the next year. Assessment year means current financial year 23-24. That is why assessment year will be next year, April 1 to 31st March, next year. And previous year is financial year immediately preceding the assessment year. You see, previous year means financial year immediately preceding the assessment year. Here, there is no concept of financial year. One is assessment year and one is previous year. That is the important term, as I told you, gross total income, deduction, then total income. On this basis, this is the whatever salary we will be getting, total salary. It will be known as our gross salary, then less standard deduction is there, standard deduction, less professional tax, likewise our net salary. Net salary we will calculate, then again total deduction under section 80CC, 80D, whatever it may be. After getting that deduction, then taxable income will be there. Taxable income. Then on the taxable income, we have to calculate the tax as per the rate I have shown you. As per this rate, again, tax will be calculated.
taxable income. Means if your income is taxable income is 3 lakh, for example, if your taxable income is 3 lakh, that means up to 2 lakh 50, tax will be zero. Then 2 lakh 50 to 3 lakh by 5%, means if it is 3 lakh, that means 3 lakh minus 2 lakh 50, 50,000. So 5% of this 50,000, that is 50,000, 10% is 5,000, 2,500. Only taxable income will be, tax will be 2,500. At this rate, whatever be your taxable income, then tax will be calculated at this rate. If you are following any group, any income slab, under that slab, this is the rate is given. As per this rate, your tax will be deducted. Then, what is the difference between exemption and deduction? As I told you, if an income is exempt from tax, then it is not included in the computation of income. However, the deduction is given from the income chargeable to tax. Exempt income will never exceed the amount of income. However, the deduct may be less than or equal. Means here, if an income is an exempted income, then that income is no need to show in as a income tax on under the computation of income. We do not want to show those income. But if something deduction we have to make, then that also has to be included as income. Then exemption, as I told you, standard deduction, some professional tax, any other. This is income from house property, very fundamental things only. It is written the gross annual value, less municipal tax, less annual value, less deduction under section 24, standard deduction on interest paid. Then taxable income from house property. This is how it is calculated tax. We will concentrate only on income tax and salary. It is just for information. This I will share the slide. This is from information only. Income from other sources like dividend, interest from savings or term deposits, like so many things are there. Deduction, you see, this is deduction on interest income under section 80 TTA. Means what is that? For a residential individual aged 60 years or less, interest earned up to 10,000 in a financial year is exempt from tax. Which interest it is told? Means this is the interest on your savings bank account, savings bank. If you are having any saving account with a bank, saving account with a post office, saving account with a cooperative society carrying on the business of banking, then any interest earned during a assessment year or during a year, if that interest is more than 10,000, then that will be taxable. Means up to 10,000, it is exempted. If your interest earned is up to 10,000, it is exempted. But if it is more than 10,000, that differential amount, interest has to be charged. Then senior citizens are not entitled to benefit under section 80 TTA. Interest income in case of fee deposit, tax on fee deposit or whatever. Senior citizen with from 1st April 18 will enjoy an income tax exemption up to 50,000 under section 80 TTB. This is so many things are given, but for us it is not required. PPF, EPF, okay, that will be practical session. If something will be there, we'll see. Family pension, if you are collecting pension on behalf of someone who is deceased, then you must show this income under income from other sources. Means family income, pension is shown as in under the head income from other sources. It is not salary income. Yeah, pension income also. It is also not salary income. After retirement, if you are getting any salary, any family pension or pension, it is not salary income. It will be shown under income from other sources. Okay. Then there is a deduction of 15,000 or 1/3 of the family pension received, whichever is lower, from the family pension income. This will be added to the taxpayer income and tax must be paid at the rate that is applicable. It means if anyone is getting family pension, then there is a deduction of 15,000 or 1/3 of the family pension received, whichever is lower. Then that amount will be added to your income. Income tax will be calculated likewise. Taxation of winning from lottery game
shows, etc. If you have received money from winning of lottery, online TV games, etc., it will be taxable under the head income from other sources only. Deduction under chapter BI6A. This is the chapter under section 80C. Maximum limit 1,50,000. You can go for saving up to 1,50,000. Of course, that NPS is different. Additional 50,000 you can get for national, for depositing this additional money on account of NPS. Otherwise, this is your total limit is 1,50,000. And under 1,50,000, this head you can investment means GPF, LIC, NSC. These are the 5 years post office or bank deposit. These are the things under which you can make any savings. But the total savings amount will be 1,50,000, not more than 1,50,000. Additional this 50,000 also will be added. Then under section 80CCC, deduction under section this is available only for individuals. Contribution to an annuity plan of the LIC of India or any other insurer for receiving the pension. Do remember that the amount should be paid or deposited out of the income chargeable to tax. This is also the part of combined limit. It is also included under 1,50,000. NPS tax benefit, an individual maximum 20% of annual income, like this. NPS tax benefit under section 80CCD2. NPS part we will be discussing in the practical session also. There is a misconception among many that there is no upper limit for this section. However, the limit is at least three conditions: amount contributed by the employer, 14% of basic pay plus DA, or gross total income. This is the additional deduction which will not form the part of section 80 limit. You see, it is important. This is the additional deduction. It is not within 1,50,000. Okay. Then NPS tax benefit, section 80CCD. This is additional tax benefit up to 50,000, as I told you. Okay. Then both self-employed or employees are eligible for availing this deduction. This is over and above 80CCD1. That means, in addition to 1,50,000, one can also obtain. Yeah, one can also get benefit of 50,000 for depositing on NPS. This is the deduction under chapter 6A. You see 80CCD1, 80CCD1B, 80CCD2. Okay, so this way, under 80CCD1, an individual 20% of the annual income or an employees 10% of basic plus DA. Contribution up to 1,50,000 is eligible for deduction. Here you see, up to 1,50,000 is eligible for deduction. Means it is under 80C, 1,50,000. It is under 80C. Then you come to this 80CCD. This is the additional benefit of 50,000 over and above the section 80C. This is the additional benefit, 1,50,000 plus 50. You see the last one. It is employer contribution. Employer contribution will be eligible for deduction. This will not form part of section 80C limit. This benefit will not be available for self-employed. Lowest of below 3 will be eligible for deduction. That in that previous slide I have shown also. What is that? The actual contribution by employer during the year. What is the actual employer? Actual contribution by the employer. Then for what is the 14% of the basic plus DA? Then what is the gross total income? Out of the three, whichever is lowest, if you see that employer contribution, it may come. Okay. That means under ATC, under NPS, people are having so many doubts, so many confusion, which is to be considered as a deduction. This slide will make it clear. The first one is it will come under your employee contribution, our self contribution towards NPS. Okay. This will be under 1,50,000. Under 80C, this is over. Then center 1B, this is 50,000 over and above the 1,50,000. This is allowed. Last one, 80CCD2, this is the employer contribution. This is also allowed as a deduction. Then, here one criteria is there. Out of the three, the lowest of the three will be deducted. Then lowest of the three, one is actual contribution by the employer, two is 14% of the basic plus DA, third one is gross total income.
then deduction under section this that I have already discussed. Okay, 80D, this is regarding medical. A resident individual or HUF is allowed to claim deduction if incurred an expenditure for medical treatment, training and rehabilitation of dependent relative can be claimed only when deposited or paid for any approved scheme of LIC. Like this, this is the deduction. Fees deduction of 75,000, higher deduction of 1,25,000 is available if such deduction relative is suffering from severe disability. 80DDB, the maximum deduction is rupees 40,000. This can also be claimed on behalf of the dependents. The tax deduction limit under this section for senior citizen and very senior citizen is now revised to 1,00,000. Deduction under section 80DDB, this element covered under this section are as follows. This is the diseases for which this allowed. 80E, this is the if the loan is taken by the individual for any study loan purposes in India or outside India, they can claim the deduction. The interest paid of the loan on such education loan can be claimed for deduction for pursuing individual's own education or for the education of his spouse, children, or any student for whom the individual is legal guardian. The entire interest is deductible in the year in which the individual starts to pay interest on the loan and subsequent 7 years or until the interest is paid in full. That means total 8 years. Interest should be paid out of the income of chargeable to tax. This is regarding donation, 80G, donation to certain approved funds, trust. Okay, like this. From 2017-18, the limit of deduction under section 80G or 80GC for donation made in a cash is reduced from current 10,000 to 2,000 only. If it is paid in cash, so maximum 2,000 benefit can be given. Like this. This is also deduction. This is under section 80U. To claim tax benefit under section 80U, the taxpayer should be an individual and resident of India. If he is suffering from 40% or more than 40% of any disability, then he can claim a tax deduction. 80U is related to physical disability, mental disability, like disability. Okay. Of course, medical certificate is also required. You can claim the fixed deduction of 75,000, a higher deduction of 1,25,000 allowed in respect of a person with severe disability. Having severe disability is known as when the disability will be 80% or over. Then a rebate under section 87A, the tax rebate of 12,500 is available for individual with income up to 5,00,000. I have already shown it in the previous slide. To avail this benefit, there are certain conditions there. The taxpayer must be a resident individual. Resident Indian means Indian, resident individual. Your total income less deduction under section 80C to 80U is equal to or less than 5,00,000. Your total income after deduction should be equal to or less than 5,00,000. Then only you will be eligible for getting this tax rebate of ₹12,500. Then your income, how to file the income tax return? Earlier, ITR 1 is applicable for both resident, not ordinarily resident, and also not resident, non-resident. Now this form has been made applicable only for resident individual. ITR 1 is applicable only for resident Indians. Okay, then the condition of the individual having income from salary, one house property, other income, and having total income up to 50,00,000 continues. There is a requirement to furnish a breakup of salary. Until now, these details would appear only in form 16 and the requirement to disclose them in the return had never arisen. There is also a requirement of furnish breakup of income under the house property, which was earlier mandatory only for ITR 2. This is all about my theoretical presentation. Okay. So, one thing, 8 minutes.
Anyone want to ask anything on this? Sir, what is professional tax? Professional tax. So, from your salary, it is deducted every month, no? 200? Yes, sir. That is professional tax. It is to be in any tax, your state department. The tax is to be deducted and deposited to the state department. Okay. Can you tell me whether the child education allowance is would they accept law? Pardon, be loud. Child education allowance, sir. Regarding children educational allowance. So children education allowance is taxable, no? Okay, sir. Taxable. Only 100 rupees per month something is exempted. Otherwise, you can take it. It's taxable. Okay. Hello. Hello, sir. Yeah. Sir, what about this house loan, housing loan facility available? How much will be deducted from a principal and if how much? HBA, if you have taken. No, HBA, sir. Loan from bank. Loans from bank. Not HBA. Okay, but not HBA. House building advance. Not like house loan. House loan available from not from the office but from the bank, some other bank. Okay. Like that interest is also exempted. Whatever interest you are paying, na, that is also exempted. Okay. Sir, whole amount. Whole amount means up to 2 lakh or 2.5 lakh, like that it is exempted. Now we'll discuss that in practical session. Okay. Good afternoon. Hello. Yeah. Hello. Professional tax is necessary or not, sir? Professional tax is exempted, no? Okay. Professional tax, it is deducted from our salary, okay. No, means whatever total income will be shown as our total income, from there, maximum professional tax of 2,500 will be deducted. It means okay. Exempted income, like. Means our income will be reduced to that extent. Means tax will be calculated after deducting professional tax, okay. Okay, sir. Thank you. After Hello? Deducting professional tax from our income, tax will be calculated. Yeah. Hello? Yeah. Sir, ye ek na jaise apna Hindi pakwada ke andar hamein area milta hai. Sare taxable, bhai. Jitna bhi honorarium milta hai, sare taxable. Aap chahe Hindi pakwada, suniye. Chahe Hindi. Contingency ka part hota hai na wo wala. Are suniye, bhai. Wo chhod dijiye. Aapko contingency se mila. कहीं और से मिला वो अलग बात, वो आपको कहां से मिला वो बात नहीं है. अगर ऑनरेरियम भी मिल रहा है आपको, आप हिंदी पकोड़ा के लिए मिलने दीजिए, या कहीं लेक्चर ले रहे हैं मिला, खाता देख रहे ऑनरेरियम मिला, कुछ भी ऑनरेरियम मिल रहा है तो वो टैक्सेबल, वो अलग बात है. आप ऑफिस को शो कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, आप वीडियो उसको देख रहा है नहीं देख रहा है, वो अलग बात है, लेकिन वो टैक्सेबल है. ओके, पार्टन. ओके, साइंटिस्ट आते हैं तो साइंटिस्ट होम में गेस्ट हाउस में स्टे करते हैं सर, जैसे ट्रांसफर पे आए या वैसे आए, तो उन्हें उतने पीरियड का एचआर है तो बनता नहीं है. वो रेंट का क्लेम करते हैं, जो गेस्ट हाउस का जो उन्होंने पे किया होता है उसका क्लेम करते हैं. हाँ, मिलेगा वो. हाँ, तो उसका वो टैक्सेबल में आएगा या नहीं आएगा सर? नहीं, वो उतना अमाउंट अगर वो आए वो भी आएगा, क्यों नहीं आएगा? अगर वो क्लेम करते हो उसको, अगर उसको पेमेंट आप करते हो, मिल आएगा. ओके सर, थैंक यू सर. हेलो सर, आई हैव डाउट. या सो इट्स रिगार्डिंग द कैलकुलेशन ऑफ एचआर एक्सेंप्शन. सो इफ ही स्टार्ट्स टेकिंग द रेंट फ्रॉम अक्टूबर ऑनवर्ड्स, सो दैट मींस ओनली सिक्स. इफ ही स्टार्ट्स staying in the rented house for 6 months, then how should we calculate the HRA received and the 10% basically plus DA? So for six months you calculate? Only for 6 months, right? The other 6 months you need not get. No. For 6 months you have to calculate. Okay. Means you are getting salary for the whole year, but you have taken house for 6 months. That is your point. Yes, sir. That's the point. No, but in that case, 6 months will be calculated separately and 6 months will be treated separately. For 6 months, your HRA, your actual HRA received for 6 months, then rent paid in excess of 10% of salary for 6 months, rent paid for 6 months minus 10% of salary for 6 months, everything you have to take for 6 months, na? Okay. That case you will have to do. Okay, thank you.
नमस्कार सर। सर ये एचआरए में एक टर्म था रेंट पेड एक्सेस 10% ऑफ सैलरी, वो टर्म कुछ समझ में नहीं आ रहा सर। नहीं मैं वही बता रहा हूँ, रेंट पेड इन एक्सेस, मैं बता रहा हूँ, यू जस्ट आप सुनिए, रेंट पेड इन एक्सेस ऑफ 10% सैलरी मींस अगर आप रेंट में कोई मकान लिए हैं पर मंथ कितना आप रेंट दे रहे हैं पर मंथ, फॉर एग्जाम्पल मैं 10,000 पर मंथ दे रहा हूँ पर मंथ, मैं उसको साल का लेके कन्वर्ट करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल 12 मंथ का हम लोग ले लिए रेंट में, कोई एक एम्प्लॉय 12 मंथ के लिए वो लिया है रेंट में, मीन्स तो फॉर द एंटायर फाइनेंशियल ईयर यू आर रेंटेड हाउस, तो फिर आपका रेंट अगर पर मंथ 10,000 हुआ, 12 मंथ में कितना हुआ 1,20,000, ओके, प्लस बेसिक प्लस डीए, एंटायर 12 मंथ का कितना हुआ, उसका 10% कितना हुआ, ओके, तो ये रेंट पेड का 12 मंथ का कितना हुआ माइनस बेसिक प्लस डीए इंटू 10% वो कितना हुआ, दोनों को माइनस कीजिए, दो आया वही अमाउंट हो जाएगा बी में, ओके, जो लिस्ट ऑफ द थ्री आप कैलकुलेट करेंगे, वन एक्चुअल एचआरए रिसीव नंबर वन, और एक है 40% ऑफ सैलरी और 50% ऑफ सैलरी लाइक दैट, इफ यूर मेट्रो 50% सैलरी, सैलरी मीन्स अगेन बेसिक प्लस डीए, अदर स्टेट में 40% ऑफ सैलरी, देन नंबर बीच बीच में जो पॉइंट है वो है रेंट पेड इन एक्सेस ऑफ 10% ऑफ सैलरी, रेंट मीन्स आप एक्चुअली कितना रेट पे रेंट पेमेंट कर रहे हैं, एंड वो आपका सैलरी 10% से कितना ज्यादा है, सैलरी का 10% से, वो फॉर्मूला ऐसा है, वो इनकम टैक्स का गाइडलाइंस के हिसाब से ऐसा है। वन मोर थिंग, अगर आप ऑफिस से भी हाउस बिल्डिंग लोन के कोई लिए हैं, जैसे एक चार्ट में क्वेश्चन है, ऑफिस से लेने से भी उसमें भी इंटरेस्ट होता है, एक्रूड इंटरेस्ट ऑफिस वाले आपको मांगिए कि मेरा इस साल का इंटरेस्ट कितना है, वो आपको दे देंगे, उतना इंटरेस्ट आपको एग्जेम्प्टेड भी होगा, ओके, लेकिन आपको वो केस में ऑफिस से आपको मांगना पड़ेगा इन राइटिंग, वो होता है कैलकुल, जो अकाउंट्स डिपार्टमेंट में बैठते हैं वो तो बिल्कुल आपका, जब से आप लोन लिए हैं तब से जब तक लोन जीरो नहीं हुआ है तब तक आपका बिल्कुल इंटरेस्ट कितना है वो कैलकुलेट करके रखते हैं, पूरा इंटरेस्ट कैलकुलेट करके रखते हैं, दे कैन गिव इजिली, दे कैन गिव एंड इट इज एग्जेम्प्टेड ऑल्सो, दैट इनकम दैट इंटरेस्ट एग्जेम्प्टेड ऑल्सो। एनी क्वेश्चन सर? एक क्वेश्चन है, इफ समबडी टेक्स मेडिकल रीइंबर्समेंट हॉस्पिटल एक्सपेंसेस के लिए और फिर उसके बाद वो क्या वो क्लेम कर सकते हैं एग्जेम्पशन में, मेडिकल एग्जेम्पशन में अंडर मेडिकल? नहीं, मेडिकल रीइंबर्समेंट वो लिए है ना, हाँ एग्जेम्पशन में, फिर अगर मेडिकल रीइंबर्समेंट में लिए हैं तो उनको भी कहीं ऐड भी करना पड़ेगा इनकम में, फिर उसके बाद एग्जेम्प्टेड में लेंगे, ओके ओके, वो ऐड करने का भी स्कोप है, आपको ऐड भी करना पड़ेगा, वो आपको एडिशनल इनकम जैसा हुआ भी, ओके ओके ओके, देन नथिंग सर। ये फैमिली पेंशन वाला एक पूरा पूरी एक्सेम्प्टेड है, पूरा पूरी कहाँ बोला भाई, मैं तो बताया 15,000 और 1/3 लोएस्ट ऑफ द थिंग एग्जेम्प्टेड है, ऑफ कोर्स फैमिली पेंशन हमारे एंड से तो नहीं होता है, ऑफिस से होता है क्या डिडक्शन? नहीं होता है, जो होता है बैंकर करता है, बैंक करते हैं, है कि नहीं? फैमिली पेंशन या पेंशन आईसीआर का कोई इंस्टीट्यूट में तो पेमेंट टैक्स डिडक्शन नहीं होता है, वो तो बैंकर पेमेंट करता है, तो जो डिडक्शन बैंक करते हैं, समझे? ये सर, कोई भी हम लोग तो कोई डिडक्शन नहीं करते उसमें, बैंक करते हैं, ओके, बट इनकम टैक्स रूल में जो गाइडलाइंस है वो मैं आपको दिखा दिया, और फिर बैंक में तो, अगर कहीं कुछ कंफ्यूजन है बैंक से आप बात कर लीजिए, ओके ओके देन ओके, थैंक यू ऑल अगेन, जस्ट विल बी थ्योरिटिकल इट इज ओवर लिटिल बिट एंड प्रैक्टिकल अगेन मोर थिंग विल बी क्लियर, सो लेट अस इनवाइट श्री विभूति भूषण पलाई फ्रॉम एनआरआरआई कटक, ही इज माई कलीग and he was presently also he is dealing with income tax issue at NRRA Kata, so I would request him to share the session, one question I have distributed to you all, I have shared in the group, the same question some of you have also calculated the tax liability, so just we'll see during the session, you please keep quiet during the session, okay, everything will be, I am also here, everything will be discussed after the end of the session, let him discuss at his own level, you just go through, you just have a look, if you are having any doubt,
you keep it writing, you just keep it in your mind or take a note of that. So we will be discussing after his session is over. Now, Bibhu, you can share your PPT. Unmute. Yeah. Okay, thank you, sir. Yeah, yeah. Good afternoon to all. Actually, sir has already briefly described the whole tax scheme. Presently, government has introduced two tax regimes. That is old one. आप थोड़ा थोड़ा आपको आवाज बढ़ाना पड़ेगा, थोड़ा पास आना पड़ेगा कि क्या पता नहीं. Actually, I am suffering from cold cough, so my voice is up. हाँ ठीक है. Okay. Am audible? हाँ हाँ हाँ. Okay, so now I will discuss about to new tax regime, then we'll go for the solve the question. Okay. Okay. Presently, government, as I already told you that presently we are in two tax regimes, old one and the new tax regime. New tax, just a minute. I have not heard the. आवाज नहीं आ रही सर. आएगा आएगा, वो शेयर कर रहे हैं स्क्रीन, आएगा. वेट. ओके, आई एम ऑडिबल. या तो जोर बोलो. जस्ट अभी दो, जैसे वो बात कर रहे हैं, दो टैक्स रिजिम है, वो भी मैं आपको बताया. वो एक तो ओल्ड टैक्स रिजिम और एक न्यू टैक्स रिजिम. फॉर द असेसमेंट ईयर 2024-25 न्यू टैक्स रिजिम इज द डिफॉल्ट टैक्स रिजिम. वो तो बाय डिफॉल्ट न्यू टैक्स कर दिया. सो दोज हु वांट टू ऑप्ट ओल्ड टैक्स रिजिम, ही हैज ही और शी हैज टू चूज द ऑप्शन ड्यूरिंग द टैक्स फाइलिंग एंड गिव देयर ऑप्शन टू द एम्प्लॉयर. देन क्या क्या डिडक्शन है? डिडक्शन अलाउड टू न्यू टैक्स रिजिम फॉर द असेसमेंट ईयर 2024-25 अंडर सेक्शन 87A 100% और 25,000. Whichever is less, if the taxable income does not exceed 7 lakh. That means उसमें 25,000 आपको मिलेगा. Whichever is less means. Then standard deduction 50,000. Then deduction under section 80CCD2, total contribution made by the employer on NPS 14%. Okay. Means total contribution by the employer on NPS 14%. It is deducted under section 80CCD2. Then 80CCH. कंट्रीब्यूशन मेड टू एजीबीनियर कॉर्पोरेट फंड. अगर ए कॉर्पोरेट फंड में कुछ आप डिडक्शन कर रहे हैं, तो 80CCH में डिडक्शन होगा. नेक्स्ट. ओके, इतना ही है. एक्चुअली दिस टैक्स सिस्टम इज वेरी सिंपल. सो जस्ट एज ए गवर्नमेंट टैक्स एम्प्लॉयर वी हैव टू ओनली रिमाइंड दिस थिंग, नॉट मोर. ओके, इज देयर एनी डाउट एनीवन? इसमें कुछ टैक्स रीजन जस्ट इज जस्ट लाइक दिस, नथिंग मोर. किसका डाउट है इसमें? इसमें कोई डाउट है तो पूछ लीजिए. तो नो सर. सर 87A वाला साइन कर दीजिएगा. हाँ जी, अंडर सेक्शन 87A. देखिए ओल्ड टैक्स, देखिए अंडर सेक्शन 87A इसमें ओल्ड पे भी मिल रहा है, न्यू पे भी मिल रहा है. ओल्ड पे आपको जो मिल रहा है वो 12,500 है और 100% और 12,500. दैट मींस क्या है कि एक्चुअली ओल्ड स्कीम में आपको 2.5 लाख तक जीरो टैक्स, 2.5 से 5 लाख तक आपको. या कुछ ये है तो यूज कर लो. देखते हैं. मे बी यूजिंग दैट ब्लूटूथ हेडसेट सर. हेलो. या बोलो. हेलो. हाँ हाँ ठीक है.
Am I audible? Hello. Yes. Hello. Am I audible? Sir, yeah, you are audible, sir. You carry on. Okay. देखिए अंडर सेक्शन 87A में पहले ओल्ड टैक्स रिजाइम में 12,500 था तो ओके लेकिन अभी न्यू गवर्नमेंट हैज आल्सो गिव दिस रिबेट टू अंडर न्यू टैक्स रिजाइम अप टू 25,000 दैट मींस मैं आपको बता रहा हूं ओल्ड स्कीम में 250,000 रुपए तक कोई भी टैक्स नहीं है 2 लाख से 5 लाख तक 5% टैक्स है 2 लाख से अगर 5 लाख आप टैक्स कैलकुलेट करेंगे 5% के हिसाब से तो आपका वही 12,500 ही ओके सपोज आपका टैक्स 5 लाख हो गया तो ये 12,000 आ जाएगा अगर आपका टैक्स सपोज यू आर अंडर आपका टैक्सेबल इनकम 4 लाख हो रहा है तो आपका कितना आएगा सपोज आपका कैलकुलेटर शेयर दिख रहा है सर आपको हेलो नहीं सर नहीं दिख रहा नहीं दिख रहा ओके जस्ट हाँ क्या हुआ ओके देखिए सपोज मैं आपको बता रहा हूँ सपोज आपका टैक्सेबल इनकम 3 लाख हो गया ओके तो आपका 2.5 लाख तक का टैक्स नील है उसके बाद जो 50,000 है 50,000 के ऊपर आपको टैक्स आएगा 50,000 का 5% के हिसाब से कितना टैक्स हो रहा है 2,500 ओके तो 2,500 आपको जो ये 100% और 12,500 व्हिच एवर लिस्ट का मीनिंग यही है कि आपका 2,500 ही टैक्स हो रहा है तो आपको रिबेट 2,500 ही मिले ओके ये समझ आ गया यस यस अगर आपका सुनो आपको आपका आपका टैक्स इनकम वो बता रहा है इनकम अगर 3 लाख है तो ये न्यू ये इसमें आपका टैक्स कितना आएगा अप टू 2.5 नहीं आएगा तो 3 लाख तो 2.5 to 3 लाख इसमें स्लैब में आ रहा है तो आपका टैक्स आएगा 5% अब तो इनकम एक्सीडिंग 2,50,000 तो इनकम एक्सीडिंग 2,50,000 50,000 एक्सीड कर रहा है अगर आप आपका इनकम 3 लाख है तो 50,000 का 5% 2,500 तो इसलिए ये जो रिबेट लिख रहा है 2,500 मीन्स 100% ऑफ टैक्स पेबुल यहाँ टैक्स पेबुल इज 2,500 2,500 और 12,500 व्हिच ऑफ इज लेस तो लेस आपका 2,500 ही हो रहा है सो दैट इज व्हाई यहां आपको रिबेट 2,500 ही मिलेगा 12,500 मिलेगा नहीं ये बात ओल्ड रिजिम का अगर बात कर रहे हैं चलो ओके सेम थिंग वो न्यू टैक्स रिजाइम पे है न्यू टैक्स रिजाइम पे देखिए टैक्स लाभ देख लीजिए अप टू 3 लाख आपका नील है 3 लाख to 6 लाख 5% है 6 लाख to 9 लाख 15,000 plus 10,000 ये देखिए ये 15,000 क्यों लिखा है लिखिए 3 लाख से 6 लाख तक आपका 5% टैक्स अगर 3 लाख से आपका 6 लाख टैक्स कैलकुलेट करेंगे 5% के हिसाब से तो आपका आएगा 15,000 उसके बाद 6 लाख से जितना भी ज्यादा होगा उसके ऊपर आपको 10% देना पड़ेगा ओके सिमिलरली आपका 9 to 9 अगर आपका 9 लाख क्रॉस हो गया तो आपका टैक्स बन जाएगा अप टू 9 लाख देखिए इसमें आ रहा है आपका 15,000 6 to 9 लाख आपका हो गया 10% के हिसाब से 30,000 दोनों मिला के हो गया 45,000 प्लस 15% अबव 9 लाख ओके देन आपका 12 to 15 लाख आपका आ गया 90,000 प्लस 20% मतलब इतने सारे का टैक्स जो जो टैक्स में जितना रेट आ रहा है उस सबको मिला दीजिए 90,000 ही होगा उसके ऊपर 12 लाख से ऊपर आपको 20% देना पड़ेगा उसके ऊपर 15 लाख से सेम चीज है ऊपर सारे टैक्स मिला लीजिए 150 होगा उसके ऊपर 30% टैक्स एवं 50% 15 लाख आपको देना पड़े उसके बाद ओनली आपको मिलेगा जो 70 ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ 70A में अगर आपका न्यू रिजाइम में भी अगर आपका टैक्स
टोटल इनकम मतलब टैक्सेबल इनकम, ऑलवेज टैक्स इज कैलकुलेटेड अकॉर्डिंग टू द टैक्सेबल इनकम. आपका नेट सॉरी ग्रॉस इनकम माइनस डिडक्शन वो बनता है टैक्स इनकम, टैक्सेबल इनकम. सपोज आपका नेट इनकम बन गया 8 लाख, पकड़िए 8 लाख माइनस हमारा आ गया क्या, अभी न्यू टैक्स रिजाइन में स्टैंडर्ड डिडक्शन हो दे दिया है, टैक्स रिजाइन में आपका आ गया है 50,000. तो माइनस कर लीजिए 8 लाख माइनस 50,000 750 आ गया. उसके बाद भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन भी अभी उसमें अलाउड है, तो उसमें सपोज पकड़ लीजिए 60,000 एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन आ गया, तो आपका टैक्सेबल इनकम बन गया 6.90. दैट मींस यू हैव टू पे जीरो टैक्स बिकॉज योर टैक्सेबल इनकम इज बिलो 7 लाख. ओके अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम ऑप्ट करेंगे तो बिलो 5 लाख टैक्सेबल इनकम, इफ योर टैक्सेबल इनकम इज बिलो 5 लाख देन योर टैक्स इज जीरो. सिमिलरली इफ यू ऑप्ट फॉर न्यू टैक्स रिजाइम देन इफ योर टैक्सेबल इनकम इज बिलो 7 लाख योर टैक्स इज जीरो. ओके एनीथिंग डाउट इज ओके, इसका डाउट है तो पूछ लीजिए, हम लोग अभी नहीं तो जाएंगे सीधे क्वेश्चन आंसर पर. अभी तक इसका डाउट है, ये क्लियर हो गया सबका, ये क्लियर ठीक है, चलो नेक्स्ट. ओके ओके नेक्स्ट वी डिस्कस क्वेश्चन पेपर. ओके क्वेश्चन पेपर किसके पास है तो देख लीजिए, मैं बता रहा हूँ आपको. देखिए मैंने दिया था जो क्वेश्चन में था कि उस मिस्टर एक्स ड्राइंग पे ऑफ 63,100 स्टार्टिंग ऑफ द फाइनेंशियल मार्च सॉरी मार्च फर्स्ट मार्च ओके 63,100 उसके ऊपर मैंने डीए है अभी 42%, 62% का डीए आ रहा है आपका 26,502. उसके ऊपर एचआरए 18% है. ओके एचआरए ऑलवेज कैलकुलेटेड ऑन पे, तो 63,100 का 18% आपका आ जाएगा 11,350. उसके बाद टीए है 3,600 प्लस डीए ऑन पीए, मतलब उनका टीए है 3,600 के ऊपर 42% के हिसाब से डीए है, तो दोनों मिला के हो रहा है 5,112. उसके ऊपर जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन कर रहा है आपका इनकेस को, वो भी एज ए पार्ट ऑफ इनकम, तो उसको भी हमको इनकम में शो करना है. तो ये जो एनपीएस का कंट्रीब्यूशन है वो पे डीए का 14% होता है. आपको 63,100 प्लस 26,502 का 14% आपको आएगा 12,544. तो ये दोनों मिला के आपका टोटल इनकम हो गया 1,18,660. ओके देखिए ये सेम सैलरी क्योंकि उनका इंक्रीमेंट डेट जुलाई तक है, तो ये सैलरी जून तक सेम ही रहेगा क्योंकि डीए रेट भी सेम है, पे भी सेम है. तो ये देखिए मार्च अप्रैल मई जून चारों का 4 महीने सेम ग्रॉस सैलरी रहे. ओके उसके बाद हम जुलाई में जाएंगे, जुलाई में उनका इंक्रीमेंट मिल रहा है. इंक्रीमेंट एक्चुअली कैलकुलेशन होता है पे का 3%. ओके आप 63,100 के ऊपर 3% कैलकुलेट करेंगे, उसको 100 पे राउंड अप कीजिए. अगर सपोज 1950 के ऊपर आया तो उसको 2000 कैलकुलेट करेंगे, और 50 से नीचे आया तो उसको प्रीवियस 100 में हम उसको राउंड अप करें. तो उसी हिसाब से अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये 1900 ही होगा. तो 1900 प्लस 63,100
आपका जुलाई में सैलरी बन जाएगा 65,000। ओके, उसके बाद डीए का भी परसेंटेज हाइक हो गया। मैं जुलाई में आपको जो डीए क्वेश्चन में लिखा गया था 46% लिखा गया था, तो उसके ऊपर से 46% आप कैलकुलेट कीजिए, वो आएगा 29,900। सेम चीज एचआरए पे के ऊपर, एचआरए एचआरए का कोई चेंजेस नहीं है। पे अगर वहाँ पे स्लाइडली इंक्रीज हो गया, इसलिए एचआरए भी स्लाइडली इंक्रीज हो जाएगा। सिमिलरली टीए में भी, टीए तो सेम रहेगा, लेकिन जो डीए हाइक हो गया तो टीए के ऊपर डीए भी हाइक हो जाएगा, तो थोड़ा सा वहाँ पे भी इंक्रीज हो जाएगा। एनपीएस भी इंक्रीज होगा, क्योंकि वो पे डीए के ऊपर 14% है, तो ग्रॉस टोटल इनकम आपका आ जाएगा 1,25,152। ये कंटिन्यू करेगा आपका एंड ऑफ द फाइनेंशियल ईयर तक, सेम ही रहेगा। देख लीजिए जुलाई अगस्त सितंबर सेम रहेगा अप टू फेब्रुआरी 2024। ये सबको मिला लीजिएगा तो आपको सैलरी आ गया, ग्रॉस सैलरी 14,75,600। ओके, उसके बाद आपका देखिए क्वेश्चन में था ऑनरारियम हैज गेट ऑनरारियम ऑफ 17,000, वो टैक्सेबल है, ऑनरारियम भी हम लोग ले लेंगे इनकम में। उसके बाद उनको ट्यूशन फी मिला है 27,000, वो भी इनकम में जाएगा। तो ग्रॉस सैलरी प्लस ऑनरारियम प्लस ट्यूशन फी टोटल हो गया आपका ग्रॉस टोटल इनकम 15,19,600। ओके, यहाँ तक इनकम का पार्ट कंप्लीट हुआ। इसमें किसका डाउट है तो पूछ लीजिए। अभी इनकम का पार्ट कंप्लीट हो गया, अभी लोग हम लोग जाएंगे डिडक्शन में, तो अभी यहाँ तक किसी का डाउट है तो पूछ लीजिए थोड़ा, नहीं तो मैं प्रोसीड करूंगा। ओके, देन देखिए स्टैंडर्ड डिडक्शन जो है स्टैंडर्ड डिडक्शन आपका 50,000 है, ओल्ड पे भी है न्यू पे भी है दोनों पे है, और तो 50,000 का आपका डिडक्शन यहाँ पे ऑलरेडी मैं एंटर किया हूँ। उसके बाद प्रोफेशनल टैक्स जो कि एनुअली 25,000 होता है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए, वो भी डिडक्शन हो। तो ये दोनों डिडक्शन होने के बाद आपका इनकम आ गया 14,67,100। ओके, उसके बाद हम लोग ओल्ड टैक्स रिजिम में टैक्स कैलकुलेट करेंगे। ओके, देखिए ये जो इनकम आ गया, ये देखिए ये आ गया ग्रॉस इनकम माइनस स्टैंडर्ड डिडक्शन माइनस 50, ये दोनों मिला के ये इनकम आ गया। उसके बाद एचआरए का पार्ट है, एचआरए मैंने बोला था सॉरी एचआरए क्वेश्चन में है वो एक्चुअली मिस्टर एक्स हैज टेकन पेज मंथली रेंट ऑफ 21,000 फॉर हिज रेंटेड रेसिडेंस। अगर वो 21,000 दे रहे हैं तो वो कितना दे रहे हैं, इक्वल टू 21,000 इंटू 12, वो एक्चुअली दे रहे हैं 2,52,000 दे रहे हैं रेंट के अगेंस्ट, रेंट में वो पे कर रहे हैं एनुअली 2,52,000। लेकिन एज पर एचआरए रिबेट रूल वी कैन नॉट टेक द टोटल अमाउंट एज डिडक्शन, देयर इज सर्टेन रूल्स that is actual HRA received, actually HRA received that is 1,33,032, you can see here total HRA column 1,39,032, this is, then just leave the second column, we'll discuss second column is 40% of the salary, it is for class B cities, class A cities, it is for 50%. Okay, I have already taken 18% HRA, that means it is class B city. Okay, 40% salary means basic or ADA ka 40% basic or ADA ka calculate kar lijiye yahan pe 7,72,400 plus 3,45,200, वो दोनों का 40% आ जाएगा आपका। ओके, थर्ड वन इज
रेंट पेड माइनस 10% ऑफ द बेसिक और डीए. आप जितना रेंट पे कर रहे हैं आपका बेसिक प्लस डीए का 10%, 10% से आप कितना ज्यादा रेंट पे कर रहे हैं वही आएगा यहाँ पे कैलकुलेशन. ओके, 10% ऑफ योर बेसिक एंड डीए, बेसिक और डीए का 10% निकाल लीजिए. ओके, दैट मींस 252,000 माइनस 10% ऑफ योर बेसिक एंड डीए, बेसिक एंड डीए का 10% आएगा ये वाला. ओके, अगर ये का ये आएगा 10% ऑफ योर बेसिक सैलरी. ओके, तो 2.5 लाख ये माइनस ये तो आपका आ जाएगा 1,42,239 जो फिगर मैंने लिया है. ये तीनों से जो भी लोएस्ट होगा वही आपको रिबेट में मिलेगा. देखिए इस केस में आपका एचआरए लोअर हो रहा है इसलिए आपका एचआरए ही रिबेट मिल गया. सपोज आपका रेंट 21,000 के बदले में आपका 18,000 होता तो आपको रिबेट क्या मिलता. देखिए आपका एचआरए 1,39,000 हो गया लेकिन आपका एचआरए के हिसाब से आपको यहाँ पे कैलकुलेशन आ रहा है 10% ऑफ द रेंट माइनस 10% ऑफ द बेसिक डीए आ रहा है आपका 1,04,000. तो आपको यहाँ पे 1,04,000 ही रिबेट मिले. ओके, एचआरए पार्ट ये एक्चुअली जनरली सबको समझने में डिफिकल्ट हो रहा है इसलिए मैं आपको दोबारा ये बार बार समझ रहा हूँ. तो मैं उसको चेंज कर रहा हूँ, मैं इसको 21,000 ही रख रहा हूँ क्योंकि हमारा क्वेश्चन पे 21,000 ही था. ओके, उसके बाद आपका देखिए मैंने आपका इंटरेस्ट ऑन हाउस बिल्डिंग लोन, इंटरेस्ट ऑन हाउस बिल्डिंग लोन का लिमिटेशन 2 लाख ही है. आपको जितने भी इंटरेस्ट पे करे लेकिन आपको तो मैक्सिमम 2 लाख तक ही मिलेगा तो आपको 2 लाख ही यहीं पे मैं लॉट ले लिया हूँ क्योंकि यहाँ पे लिखा था शायद क्वेश्चन पे 230,000 था, यहाँ पे शायद 2 लाख से ज्यादा था क्वेश्चन इसलिए मैंने 2 लाख ही माइनस किया हूँ. अगर ये है सेल्फ ओन्ड प्रॉपर्टी पर, अगर आपका लेट आउट प्रॉपर्टी है तो उसका कैलकुलेशन अलग है. उसको आप कितना रेंट दे रहे हैं एक्चुअली सामने आपको प्रेजेंटेशन में दिखाए थे. आपको तीनों क्राइटेरिया लेके कैलकुलेशन करना पड़ेगा. अगर सेल्फ ऑक्युपाइड हाउस है तो आपको जनरली जितने भी आपने इंटरेस्ट दिए हैं मैक्सिमम 2 लाख तक आप यहाँ पे इंटरेस्ट क्लेम कर सकते हैं. आज हमारा क्वेश्चन पे 2 लाख से ज्यादा था इसलिए हमने 2 लाख ही मैक्सिमम लिए. उसके ऊपर आया है मेडिकल इंश्योरेंस. मेडिकल इंश्योरेंस 2 था, देखिए वहां पे था प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप में 4,800 था. ओके, उसके बाद हेल्थ इंश्योरेंस पे आपका था 22,300. ओके, उसके बाद आपका पेरेंट्स का था 27,800. देखिए जनरली बिलो फॉर जनरली सिटीजन्स नॉट फॉर सीनियर सिटीजन बिलो द एज ऑफ 60 इयर्स मैक्सिमम लिमिट ऑन हेल्थ इंश्योरेंस इज 25,000. अगर आप ये दोनों को मिलाएंगे तो ये आपका 27,000 आ रहा है. अगर हेल्थ प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप में आप मैक्सिमम 5,000 तक ही ले चुके हैं ले सकते हैं 5,000 से नॉट मैक्स नॉट एबव 5,000. ओके, यू कैन नॉट टेक प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप रिबेट एबव 5,000. ओके, हमारा 4,800 था जो कि हमारा 5,000 से बिलो था इसलिए मैं यहाँ पे 4,800 मेंशन किया हूँ. उसके बाद हमारा इंश्योरेंस का वैल्यू था 22,300. ओके, दोनों मिला के यहाँ पे 27,000 हो रहा है लेकिन हम लोग ये भी
प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप पे रेस्ट्रिक्शन 5000 है, दोनों मिला के रेस्ट्रिक्शन 25000 है, तो ये 27 हो रहा है, तो यहाँ पे हम लोग 25000 ही लेंगे। सिमिलरली सीनियर सिटीजन पे रेस्ट्रिक्शन 50000 है, तो यहाँ पे हम लोग और सीनियर सिटीजन 50000 तक उनका इंश्योरेंस क्लेम कर सकते हैं, इसलिए हम जो टोटल क्लेम यहाँ पे ले सकते हैं 27800 हम लोग डिडक्शन में क्लेम कर। अगर ये दोनों को मिला देंगे तो ये आ गया हमारा 52800, ओके, जो कि मैंने यहाँ पे 80D में दिखाया हूँ आपको 52800। उसके बाद देखिए हमारा एजुकेशन लोन जो कि अंडर सेक्शन 80E में आ रहा है, उसका कोई लिमिटेशन नहीं है, इतना वो क्लेम किए हैं 23000, सिंपली वही 23000 एजुकेशन लोन पे रिबेट में हम लोग एंट्री किए हैं, ओके। उसके बाद डोनेशन है, डोनेशन एक्चुअली वो 11000 दिए थे मिनिस्टर्स नेशनल रिलीफ, प्राइम मिनिस्टर्स नेशनल रिलीफ फंड। एक्चुअली कुछ कुछ स्कीम होता है जो कि 50% ही हम लोग एलिजिबल होते हैं क्लेम करने के लिए, कुछ स्कीम होता है जो कि 100% एलिजिबल होते हैं। तो जो प्राइम मिनिस्टर्स नेशनल रिलीफ फंड है, जो भी आप उसमें डोनेट करेंगे वो आपके लिए 100% डिडक्शन में आप क्लेम कर सकते हैं, तो इसलिए हम लोग 11000 डोनेट किए हैं, इसलिए हम लोग डिडक्शन पे भी 11000 क्लेम किए हैं। अगर कोई जैसे भी कोई टेम्पल वगैरह हो गया, कोई चर्च हो गया, जहाँ पे डोनेशन करने पर उनका 50% ही उनको रिबेट मिलता है, तो उसमें आप लोग 50% भी यहाँ क्लेम कीजिए। वहाँ पे देखिए चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, उसमें आपको एक्चुअली वो 27000 उनको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस उनको मिला था, क्योंकि उसके ऊपर एक्चुअली रिबेट है जो कि अंडर सेक्शन 10-14 पे है 100 पर मंथ। तो अगर एनुअली कैलकुलेट करेंगे तो आपको 100 × 12 आपका आएगा 1200। तो मैं 1200 एनुअली कैलकुलेशन करके लिया हूँ 1200 रिबेट। 27000 देखिए यहाँ पे मैंने अब लिया है, इनकम में ऐड किया है, उसके बाद 1200 मैंने रिबेट में माइनस किया, ओके। उसके बाद हम लोग जाएंगे डिडक्शन में, ATC के अंदर उनका कंट्रीब्यूशन शायद था PPF पे 45000, उसके बाद था उनका 38000 था उनका शायद LIC में, लाइफ इंश्योरेंस में था 38000, उसके बाद PLI में था उनका 3080 पर मंथ। तो एक्चुअली हम लोग को उसको एनुअली कैलकुलेट करेंगे तो 3080 × 12 आ जाएगा 36,960। उसके बाद उनका NPS डिडक्शन हुआ है, देखिए यहाँ पे ये जो डिडक्शन पार्ट है PT एनुअली तो मैंने कैलकुलेट कर लिया, जो 15-25000 डिडक्शन है यहाँ पे पहले ही सीट में मैंने दिखा दिया था। NPS 10% के हिसाब से आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको मिलेगा ये एनुअल फिगर जो कि आ रहा है 1,11,760। सेम फिगर मैं यहाँ पे एंट्री किया हूँ, देखिए। तो अगर उसके बाद है 10 CCDB, ये छोड़ दीजिए, उसके ऊपर मैं 0 भी अभी कर देता हूँ। तो ये ATC का आप कैलकुलेट कर लीजिए, ये भी 2 लाख से ज्यादा हो रहा है, तो ये हम लोग रेस्ट्रिक्शन जो है ये है कि 1.5 लाख तक है, तो हम लोग ये 1.5 लाख तक ही लेंगे। उसके बाद 50000 जो कि एडिशनल कंट्रीब्यूशन टुवर्ड्स NPS है, जो कि मैक्सिमम लिमिट 50000 है, मिस्टर एक्स हैज ऑलरेडी पेड 50000 टुवर्ड्स एडिशनल पेमेंट ऑन NPS, तो वी कैन टेक दैट 50000 CCD 1B under section CCD 1B, we have taken 50000 towards additional contribution to NPS, okay. So 1,50,000 plus 50000 total deduction we can claim under section 80C, that is 2 lakh, okay. After that we can claim the government contribution towards NPS.
देखिए हियर वी हैव टेकन गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन एज इनकम ओके गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन वो इनकम पे जाए गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन ऑन एनपीएस इनकम पे जाएगा उसके बाद वो अंडर सेक्शन सीसीडी टू पे वही रिबेट में भी मिलेगा एज पर गवर्नमेंट रूल मैक्सिमम 14% और टोटल कंट्रीब्यूशन सॉरी 14% ऑफ द गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन और आपका टोटल कंट्रीब्यूशन पेड बाय द गवर्नमेंट एम्प्लॉयर और योर ग्रॉस सैलरी दोनों सेम ही है 14% ले लीजिए या मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट का ले लीजिए दोनों में दोनों सेम ही है 14% है जो कि लोअर भी है तो हम वही वाला फिगर टोटल फिगर हम लोग यहाँ उसको डिडक्ट कर लेंगे तो 156,464 जो कि हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट इनकम पे लिए थे सेम चीज हम लोग यहाँ पे माइनस में डिडक्शन में भी ऐड कर लिए उसके बाद देखिए टोटल यहाँ आ गया टोटल डिडक्शन जितना सारा पार्ट मिला लीजिए ये देखिए हमारा जो स्टैंडर्ड डिडक्शन और प्रोफेशनल टैक्स डिडक्शन ये दोनों पार्ट जो अंडर सेक्शन 16 में आ रहे हैं वो हम लोग पहले से ही ले चुके हैं इसको छोड़ दीजिए उसके बाद ये उसका ऑलरेडी वो माइनस होके ये फिगर आया है उसके बाद ये फिगर देखिए ये माइनस होने के बाद ये फिगर है उसके बाद जो डिडक्शन है 80 अंडर सेक्शन 80 में जो फिगर आ रहा है तो उसको 80 का डिडक्शन ये टोटल डिडक्शन 783,496 ये सारा फिगर 2 लाख ये वाला एचआर है उसके बाद हाउस बिल्डिंग इंटरेस्ट मेडिकल इंश्योरेंस एजुकेशन लोन हाँ डोनेशन डिडक्शन अंडर सेक्शन चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस एटीसी अंडर सीसीडीबी 1B हाँ सीसीडी 2 और टोटल सब मिला के डिडक्शन आ रहा है 783,469 उसको डिडक्शन करने के बाद आपका आ गया टैक्सेबल इनकम 683,604 तो एक्चुअली जो टैक्सेबल इनकम ऑलवेज राउंडेड अप टू 10 फिगर्स अगर ये 6,005 से 5 और ज़्यादा होता तो ये 6,010 होता अगर ये 5 से बिलो है तो प्रीवियस 10 पे राउंडेड अप होगा तो ये राउंडेड अप हम लोग लेंगे 604 को तो ये आ गया 683,600 तो ये अभी हम लोग ओल्ड टैक्स रिजिम में बात कर रहे हैं तो देखिए 600,000 कौन सा स्लैब में आ रहा है पहले का स्लैब देखिए 2 लाख से 5 लाख नील है अगर आपका इनकम 5 लाख तक है तो आपका नील हो अगर आपका इनकम 5 लाख से ज़्यादा है तो आपको 2,50,000 से टैक्स देना पड़ेगा मतलब आपका 2,50,000 से 5 लाख तक 5% 5 लाख से जितना हो रहा है उसके ऊपर 20% तो देखिए मैं आपको यहाँ पे कल दिखा रहा हूँ देखिए टैक्सेबल इनकम है 683,600 उसको हम 5 लाख से माइनस करें ओके क्योंकि 5 लाख के ऊपर जितना होगा उसके ऊपर हम लोग 20% टैक्स कैलकुलेशन करेंगे तो देखिए सपोज 683,600 माइनस 5 लाख जितना फिगर आएगा उसके ऊपर 20% टैक्स लगेगा हो गया तो ये आ गया 36,720 उसके बाद आपका जो 2.5 लाख से 5 लाख 2.5 लाख जो बचा उसके ऊपर 5% का टैक्स है तो 2.5 लाख का 5% टैक्स आपका 12,500 हो अगर ये दोनों मिला लेंगे तो आपका टैक्स हो गया 49,220 ओके आपका 49,220 टैक्सेबल इनकम 683,600 एज पर ओल्ड टैक्स रिजिम उसके ऊपर टैक्स आ गया आपका 49,220 टैक्स के बाद ऊपर आपको 4% एजुकेशन सेस देना पड़ता है इसलिए आपका 49,200
उसके ऊपर इंटू 4% इक्वल टू ए इंटू 4% किया गया आपका 1969 ओके और ये दोनों को आप मिला देंगे तो आपका टोटल टैक्स आ गया 5,51,159 ये बन गया आपका आज पर ओल्ड टैक्स रिटर्न। ये आपका क्वेश्चन के हिसाब से उनका टैक्सेबल इनकम आ गया 6,83,600 एंड टैक्स आ गया 51,189। इसका डाउट है तो पूछ लीजिए, उसके बाद हम न्यू रिजन में बात करें। हेलो सर, आई हैव अ डाउट एक्चुअली। ओके ओके, व्हाट वाज द हाउस लोन इंटरेस्ट? वाज 2 लाख अबाउट? इट वाज अबाउट 2 लाख, राइट? ओके, मैक्सिमम लिमिट इज 2 लाख, but under 80EE we can take under 50,000, right? Oh yes, yes. You have already Sarah has already shown you the already showed you the presentation. Yeah. इसमें चल सर दिखाए थे 80EE उसका क्राइटेरिया कुछ है सर, अगर उस क्राइटेरिया आप फुलफिल कर रहे हैं तो अंडर 80EE में आप 50,000 एक्स्ट्रा ले सकते हैं। ओके, अंडर सेक्शन 80EE उसमें आप एडिशनल ये 2 लाख तो गए आपका हाउस बिल्डिंग में, 2 लाख ले लिए, उसके बाद अंडर सेक्शन 80EE में आप 50,000 इंटरेस्ट क्लेम कर सकते हैं अगर आपका वो क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है। ओके ओके, थैंक यू सर। सर 80D का तो सर हाईएस्ट लिमिट है 50,000 सर, वो उसमें 52,000 कैसे ले रहे हैं सर उसको? नहीं नहीं वो सर 50 इसमें 25,000 आपके लिए, आपका जो डिपेंडेंट पेरेंट्स है उनके लिए 50,000 तो आपका हो गया 75,000 दोनों मिला के। हाँ सर, उसका तो अपर लिमिट दोनों को मिला कर ही 50,000 है, एक बार सर चेक करिए उसको एक बार। किसके ऊपर सर? मैं भी यही सर, इस साल तो चेंज हुआ 75,000। हेलो सर, और एक डाउट है सर, जो आपने बोला कि यहाँ जो रेंट एचआर में जो बेसिक प्लस डीए लेने बोल रहे हैं, इसको बेसिक के ऊपर लेते हैं, सिर्फ जो बेसिक है उसका 10% आप लेते हैं अलग बात है, लेकिन इनकम टैक्स रूल में बोला गया है वो सैलरी मीन्स बेसिक प्लस डीए, कहाँ पर लिया जाता है, कौन क्या गलत ले रहा है सही ले रहा है अलग बात है, लेकिन रूल में है कि बेसिक पे स्वामी बुक पे ही दिया हुआ है, बेसिक प्लस डीए है सर। सुनिए सुनिए, नहीं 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 नहीं, एक्चुअली वो स्वामी बुक में गलत दिया है आपके, इनकम टैक्स साइट में एक्चुअली बेसिक प्लस डीए है, स्वामी बुक ने आपको जब इनकम टैक्स का बता रहा हूँ ना, इनकम टैक्स रूल का बता रहा हूँ, स्वामी का नहीं बता रहा हूँ, आप इनकम टैक्स रूल में देखिए वो बेसिक प्लस डीए दिया गया। ओके, इनकम टैक्स रूल में देखिए जाके आप, बाकी जा रहा का जो मेडिकल है कुछ है वो सही है, वो पेरेंट्स के लिए अलग है आपके लिए अलग है, दोनों का मिला के 50,000 नहीं है वो अलग है। 75,000 के लिए आपने सर आजा मैं एनी क्वेश्चन 4,800 कहाँ पे लिया सर? जी क्या सर, क्लियर क्लियर नहीं है आप सब लोग बात करने से कैसे होगा, कोई एक क्वेश्चन ने पूछे आप बाकी सारे लोग बात करते हैं। ये आपका क्वेश्चन में था ना प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप में 4,800, वो तो शायद ऐड किए ना उसमें 52 में ऐड किए मुझे लगता है। हाँ वो ये पूछ रहे हैं 4,800 कहाँ से लिया, ये क्वेश्चन से लिया सर मैंने, क्वेश्चन पे था प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप में 4,800। ओके समझे सर, yes, इसका sir. जो इसमें सर जो अपने एम्प्लॉय के लिए तो सर 25,000 रुपए है लिमिट, और पेरेंट्स के लिए 25 का डबल है 50,000 रुपए। हाँ तो 50,000 और 25,000 75,000 तो यही हो गया सर, और 5,000 सर उसमें चेकअप के लिए है, तो टोटल हाँ. लेना है या सर अलग अलग लेना है सभी को हमने? नहीं नहीं देखिए हम लोग के लिए लेंगे तो हम लोग तो हमारा मैक्सिमम 25,000 ही ले सकते हैं ना। जी सर, आप पेरेंट्स के लिए भी लिया हमने फिर? हाँ पेरेंट्स का 50,000 अलग है, लेकिन ये दोनों मिला के देखिए आपका 27,000 हो रहा है।
तो ये आप ये मैक्सिमम लिमिट 25,000 है, तो आप लोग 27 नहीं ले सकते। ओके, तो आपके लिए जो लेंगे आप 25,000 लेंगे। नहीं, आपका क्वेश्चन में इतना अमाउंट का ही दिया गया ना क्वेश्चन में। हाँ, क्वेश्चन में तो 50 इतना ही अमाउंट लिखा गया है, इसलिए वो इतना अमाउंट यहाँ ले रहे। ये 5,000 वाला सर जो 48,000, ये अलग है या सर इंक्लूड है 25,000 में? 25,000 इंक्लूडेड है, इंक्लूड एम्प्लॉय के लिए। ये जो 4,800, हाँ जी, वो प्रिवेंटिव अलग है भाई, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप अलग है। हेल्थ इंश्योरेंस का भी दो पार्ट होता है सर, एक प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप होता है, एक इंश्योरेंस होता है। ये दोनों मिला के आपका अलग रिस्ट्रिक्ट होगा 25,000 पे। हाँ, दोनों मिला के आपका 25,000 रिस्ट्रिक्शन है। लेकिन सर हेल्थ चेकअप है वो भी 5,000 से ज्यादा नहीं हो सकता ना? हाँ, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप में रिस्ट्रिक्शन है 5,000, दोनों मिला के रिस्ट्रिक्शन में 25,000। अगर वो 5,500 होता तो 5,000 ही लेते ना सर? हेलो सर। हाँ जी बोले सर, इफ एनपीएस फ्रॉम द एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन इज 2 lakh सर, whether that but is eligible for 1.5 lakh from ATC sir, in that additional 50,000 can we keep as a no, that additional 50,000 is a different thing. That additional 50,000, for that you have to additionally deposit the amount into bank. That is different. Additional 50,000, you have to make deposit of 50,000 under NPS. Thank you, sir. Thank you, sir. It is not from your own contribution, employee contribution. It is not like that. Okay, sir. Thank you. Whatever employee contribution total, that total will be coming under 1,50,000. Okay. Then that 50,000, additional 50,000 is for your additional contribution. If anyone is making directly depositing to the bank under NPS, for that, under depositing investment, for investment purposes, if you are depositing, that 50,000 you will be getting. Okay. Then any? Okay, proceed. Next. एक बात बता रहा हूँ, ये जो आपका 50,000 सीनियर सिटीजन पे है मेडिकल इंश्योरेंस, यहाँ पे भी आपका अगर कोई मेडिकल पेरेंट्स का अगर आपका मेडिकल एक्सपेंडिचर भी हुआ तो वहाँ पे भी आप ले सकते हैं। ओके, 50,000 लिमिट। ओके, 40, हाँ आपका 40,000 लिमिट है, 50,000। ओके, हाँ वही बात है, वो एक्सपेंडिचर के लिए 40,000, लेकिन एक इंश्योरेंस और एक्सपेंडिचर दोनों मिला के रेस्ट्रिक्टेड है। ओके ओके ओके, मैं आपको अभी न्यू टैक्स रीजन में टैक्स रीजन का बता रहा हूँ। देखिए देखिए, हमारा टोटल इनकम यहाँ पे आया है 15,19,600। ओके, जो कि हमने यहाँ देखिए इनकम पे टोटल इनकम पे 15,19,600। उसके ऊपर इस साल गवर्नमेंट ने न्यू रिजिम में भी डिडक्शन का स्टैंडर्ड डिडक्शन अलाउ किया है, इसलिए 50,000 आपका स्टैंडर्ड डिडक्शन जाएगा। उसके बाद ATC CCD2 जो कि एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है, यहाँ पे देखिए टोटल एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन 1,56,464। वो भी आ गया 1,56,464। सिंपल है, हाँ, टोटल इनकम माइनस स्टैंडर्ड डिडक्शन माइनस एनपीएस एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन आ गया आपका टैक्सेबल इनकम। ओके, टैक्सेबल इनकम यहाँ पे आ गया 13,13,136। अगर उसको हम लोग 10 पे राउंडेड अप करेंगे तो वो आ जाएगा, अगर 35 से ज़्यादा है इसलिए हम लोग नियरेस्ट टू 10,140 है। ओके, तो आपका यह आ गया टैक्सेबल इनकम 13,13,140। वो 13% का स्लैब है, देखिए यहाँ पे वो स्लैब आ रहा है 12 lakh से 15 lakh के स्लैब में, जो कि आ रहा है आपका 20%। ये भी सेम चीज है सर, आपको सारे आपको 3 lakh से टैक्स देना पड़ेगा, अप टू 7 lakh ही जीरो। अगर आपका टैक्सेबल वैल्यू टैक्सेबल इनकम 7 lakh तक है तो आपको टैक्स जीरो आएगा। अगर आपका टैक्सेबल इनकम 7 lakh से ज़्यादा हो गया तो आपको 3 lakh से टैक्स देना पड़ेगा, 3 lakh से 6 lakh आपको 3% से हिसाब से 15,000, उसके बाद 6 lakh से 9 lakh,
जो कि 3 लाख होता है उसके ऊपर 10% के हिसाब से आपको 30,000, उसके बाद 9 लाख से 12 लाख आपको देना पड़ेगा 15% के हिसाब से 45,000, ओके। उसके बाद आपका 12 से 15 लाख आपका तो है 13 लाख, तो 12 लाख सो 13 लाख 13,140, ये 20% के हिसाब से आपका आ गया 22,628। चारों को मिला दीजिए तो आपका टैक्स आ गया 1,12,628। उसके ऊपर सेम चीज आपका एजुकेशन से 4% टैक्स आ गया 1,17,133। न्यू टैक्सेशन आपकी वेरी सिंपल है, इतना ही है न्यू टैक्स रिजन में, और किसके डाउट है तो पूछ। ओके सर, इसमें जो एनपीएस आपने लेस किया है एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन, हाँ, लेकिन इसको आपने से पहले इनकम में कैलकुलेट किया हुआ है, फिर इसका बेनिफिट हाँ, एम्प्लॉय को बेनिफिट तो नहीं मिला सर? फिर नहीं, बेनिफिट नहीं है वो, एक्चुअली गवर्नमेंट बोल रहा है कि वो आपका इनकम है, लेकिन आप उसको रिबेट में भी ले सकते हैं, रिबेट में क्लेम कर सकते हैं, लेकिन सर वो इनकम में काउंट नहीं होगा मेरे हिसाब से जो मैंने पढ़ा है आपका। देखिए आईसीआर से अगर आप पे स्लिप निकाल रहे हैं तो आपका ग्रॉस में देखिए वो ऐड होके आ रहा है, आपका टोटल ग्रॉस इनकम आपका कितना आ रहा है उसे पे स्लिप चेक कर लीजिए, आपको मिल जाएगा। लेकिन सर वही तो जो टैक्स कैलकुलेट कर रहे हैं वो लोग ये बताए कि इसका अगर आपका तो देखिए नहीं नहीं अगर आप उसको इनकम में नहीं लेंगे तो डिडक्शन का क्वेश्चन कहाँ से आ गया? तो एम्प्लॉय को रिबेट मींस क्या आप उसको इनकम में भी नहीं लेंगे, ओनली रिबेट ले लेंगे? उसको इनकम में ऐड करना पड़ेगा, सुनिए ये तो कैलकुलेशन दिखाने के लिए आपको, आप बोलेंगे मैं वहां भी ऐड नहीं करूंगा यहाँ भी डिडक्ट नहीं करूंगा, वो सही है, लेकिन अगर मान लीजिए ऐसे प्रॉब्लम एग्जामिनेशन का बात करेंगे तो कोई एक मार्क उसके लिए काटेगा आपको, समझे? ठीक है, आपका टैक्सेबल इनकम ठीक आएगा, नो प्रॉब्लम, टैक्स लाइबिलिटी ठीक आएगा, लेकिन अगर एग्जामिनेशन का बात बोलेंगे फिर कोई एक मार्क उसके लिए काट देगा कि आप उसको ना इनकम में ऐड किए ना उसमें डिडक्शन में दिखाए, तो इसलिए आपका एक मार्क तो काट देगा, वो भी बात एग्जामिनेशन पॉइंट में ये भी सोचिए, प्लस इनकम पर्पस के लिए भी आप इनकम में ऐड करना चाहिए, सब्सिक्वेंटली उसको आप दिखाइए, तो अगर प्रोविजन में यही बताया गया तो हम करेंगे क्या उसमें, ऐसा तो स्कोप ही नहीं करने के लिए। ओके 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 और कोई किसी का डाउट और एनी डाउट रिगार्डिंग टैक्सेबल इनकम कैलकुलेशन और रिगार्डिंग डिडक्शन या रिगार्डिंग टैक्स लायबिलिटी? सर एक डाउट था, बोलिए। अभी सुनिए, अभी इसको ऑन शेयर कर सकते हैं स्क्रीन को, जरूरत नहीं से, ना, स्क्रीन जरूरत है? नहीं सर इसकी जरूरत नहीं है स्क्रीन। हाँ ठीक है, पूछिए आप, पूछिए, नो प्रॉब्लम, पूछिए, कोई जरूरत पड़ सकते हैं, पूछिए। सर हाउस प्रॉपर्टी में जॉइंट प्रॉपर्टी है किसी की? हाँ, ओनरशिप आपका पास होना चाहिए, ओनरशिप वाइफ को ओनर है दोनों के नाम है, और इंटरेस्ट हो गया इंटरेस्ट 4 लाख या 4 लाख के ऊपर है तो दोनों को क्या 2 लाख रिबेट मिलेगा या ओनली 2 लाख मिलेगा? 2 लाख दोनों को मिलेगा, नहीं वो वाइफ को डेथ हो गया बोल रहे ना, तो वाइफ को डेथ नहीं है, वाइफ को डेथ नहीं है, वाइफ भी प्रीमियम भी 50,000 भरा है तो मैक्सिमम 50 ही मिलेगा? 50,000 मैक्सिमम, 5,000 का वो अलग से नहीं मिलेगा? नहीं मिलेगा। हेलो इस एक्सेल शीट में सर 7th पॉइंट में रिबेट अंडर 80 सेक्शन 87A 100% और 25,000 है ना सर, हुज टोटल इनकम डज नॉट एक्सीड 7 लाख। हां यस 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 मिस्टर मिस्टर हेलो सर,
सर जो एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन है 14%, उसमें अपर लिमिट है क्या डिडक्शन में? फिर से बोलिए सर, जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन है 14%, उसमें डिडक्शन में अपर लिमिट है? आपका तो मैक्सिमम 14% ही है। नहीं, अपर लिमिट कितना है सर उसमें? अपर लिमिट, उसमें अपर लिमिट नहीं है, उसका तीन चीज है, आपका 14% और एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन और ग्रॉस इनकम, तीनों से जो लोएस्ट होगा वही पे लगेंगे। तो आपका मैक्सिमम जो है वही वही है, अपर लिमिट और कुछ नहीं है, ये तीनों में जो लोएस्ट होगा आपको वही चीज वहीं पे रिबेट मिलेगा। हेलो सर, हेलो सर, अगर आवाज आ रहा है सर? हाँ, हाँ, बोले, बोले। अगर सर ATC में 1.5 लाख की लिमिट हमारी मान लो पूरी नहीं होती है, कि हमारा LIC में है या हमारा प्रोविडेंट फंड में है, जिसमें भी हमारा पैसा गया, मान लो 1,23,000 रुपए हो गया, अभी हमने CA का क्लेम ले रखा है 27,000, जो कि हमारी इनकम में ऐड हो रखा है, तो वो 27,000 ATC में पूरा करने के लिए, 1.5 लाख पूरा करने के लिए क्या वहाँ ऐड कर सकते हैं? चिल्ड्रन रिडक्शन अलाउंस, वो बोल रहे हैं कि मेरा तो मेरा 1,50,000 नहीं हो रहा है, 1,23,000 हो रहा है फॉर एग्जांपल, तो मैं जो चिल्ड्रन रिडक्शन 27 वहां भी ऐड कर ले कर लूंगा क्या? नहीं, 27 जो जितना 27 आपको तो मैक्सिमम 27 ही मिल रहा है। सपोज आपने जितना पैसा ट्यूशन फी की बाबत में दिए हैं स्कूल को, वो 15,000 हो सकता है, अगर 30,000 जितने भी दिए रिगार्डिंग ट्यूशन फी के हिसाब से वो आप ATC में ले सकते हैं। नहीं, मैं ये पूछ रहा हूँ कि 1,27 में 1,23 मेरा हो गया जो ATC में अभी पैसा है, ठीक है, 27,000 मुझे CA का पैसा मिला है जो इनकम में मेरे ऐड हो चुका है, अभी वहां पे मेरी 1.5 लाख की ATC में लिमिट है, तो ये 27,000 मैं ATC की जो 1.5 लाख की लिमिट है उसको पूरा करने के लिए उसमें ले सकता हूँ, और बाकी जो 1,200 रुपए जो आप बोल रहे हो अंडर सेक्शन 10(14) वो अलग से है, वो तो अंडर सेक्शन 10(14) में है। नहीं नहीं, मेरा बात आप समझे नहीं, आप अगर ट्यूशन फी जो 27,000 आप क्लेम नहीं कर सकते, आपको जो ट्यूशन स्कूल को जो पे कर रहे हैं ना, पे में देखिए आपका ट्यूशन फी दे रहे हैं, उनका स्कूल डेवलपमेंट फी दे रहे हैं, उनका बहुत सारा होता है, ओनली आप जितना फीस ट्यूशन फी की रिगार्डिंग दिए हैं स्कूल को, जी जी समझ रहे हैं, जी सर, वही वाला पार्ट एनुअली कैलकुलेट करके आप ATC में ले सकते हैं। एक मिनट, वो जो ट्यूशन फीस आप जो यहाँ 27,000 का बात हो रहा है, किस चीज का बात हो रहा है? वो फाइनेंशियल ईयर में उतना पैसा आपको मिला है ऑफिस से? हाँ, जी सर, जी सर, उतना पैसा आप रिसीव किए मिला है आपको? हाँ, नहीं नहीं, वो तो इनकम में ऐड भी हो गया ना सर। हाँ, बस में, वही बात है। हाँ, नहीं नहीं, तो ATC में इनकेस, हाँ? वो जो सर बता रहे हैं कि जो केवल ट्यूशन फी वाला जो पार्ट है, हाँ? वही हम 1,23 में जो एक साल का ट्यूशन फी स्कूल को जो गया है वही उसमें और ऐड हो सकता है, आप ये कहना चाहते हो ना? मतलब पूरा 27 ऐड नहीं होगा? नहीं, हो सकता है, स्कूल में तो सर लाखों रुपए ले रहे हैं आप। तो मान लो अगर ट्यूशन फीस का जो उन्होंने लिया 2,250 रुपए लिया हर महीने, हाँ, तो एक साल का 27 हो गया, हाँ, तो 27 ले लूंगा फिर तो मैं पूरा उसपे, हाँ, ले सकते हैं, तो फिर 1.5 लाख कर दूंगा ATC में, हाँ, हो जाएगा। और जो 1,200 रुपए जो है उसका तो अलग से लूंगा ना अंडर सेक्शन 10(14), हाँ, वो अलग है, वो तो अंडर सेक्शन 10(14) है, हाँ, वो अलग है। अच्छा, और एक दूसरी चीज और थी सर, जैसे ये AMA को हम दिखाते हैं, क्या क्या जो हम मेडिकल अटेंडेंट होते हैं ना, मेडिकल अटेंडेंट, इनको हम जो दिखाते हैं, इनको फीस देते हैं, फिर हम क्लेम वापिस रिएम्बर्स करवाते हैं, वो हमारा इंक्लूड हो जाता है अपनी सैलरी में, हाँ, तो वो जो पैसा जो हमने उनको दिया और जो रिएम्बर्समेंट लिया, हाँ, तो वो हम अपना ATD में दिखा सकते हैं क्या? नहीं, आप ATD में नहीं, उसके ओनली ATD में नहीं, ओनली उसका सेक्शन अलग है, उसने जो प्रेजेंटेशन में दिखाए थे ATD भी अलग सेक्शन है, उसमें आप क्लेम कर सकते हैं। अच्छा, जितना हमने रिएम्बर्स किया और जो हमारे उसमें ऐड हुआ? नहीं, वो भी कोई स्पेसिफिक डिजिट के लिए भी है सर, वो डिजिट देखना पड़ेगा और उसको अगर क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है तो क्लेम कर सकते हैं।
वो सर उतनी इनकम दिखानी पड़ेगी सर, उतना फिर डिडक्ट भी करना पड़ेगा, दोनों जगह दिखाना पड़ेगा, अप टू द लिमिट ना जो वो किस वाले सेक्शन के अंडर में हमें लेना है, मैं ये पूछ रहा हूँ अंडर विच सेक्शन में। वो पीपीटी में है, पीपीटी जब शेयर करूंगा आप देख लीजिएगा। जी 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 जी, थैंक यू सर, थैंक यू सर, नमस्कार सर। नमस्कार नमस्कार सर, एक क्वेश्चन है मेरा था। बोलो। न्यू रिजिम में 87 जो एक रिबेट मिलती है ये सर, जो जस्ट मिनट प्रीवियसली जो पूछ रहे थे ना मेडिकल ट्रीटमेंट वाला, वो अंडर सेक्शन 80DDB में ले सकते हैं आप लोग। ओके, प्रेजेंटेशन में भी है अंडर सेक्शन 80DDB। ओके सर, ओके सर, थैंक यू सर। सर एक क्वेश्चन मेरा था, न्यू रिजिम में 7 में जो 25,000 का अप टू 7 लाख का रिबेट मिलती है, इनके 7,15,000 इनकम हो गए तो रिबेट समाप्त हो जाएगी? फिर उसमें रिबेट नहीं मिलेगी ना? आपका अगर इनकम टैक्सेबल इनकम 7,01,000 हो गया तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। देखिए ये जो 25,000 का रिबेट है ना, 25,000 टैक्स देना पड़ेगा और कुछ? ओके ओके ओके, थैंक यू सर। ये हेल्थ चेकअप का जो है, स्वयं का और पेरेंट्स का, दोनों की मैक्सिमम लिमिट 55,000, ये अलग अलग है सर? दोनों का एक ही है सर? दोनों हेल्थ का हेल्थ हेल्थ सर, जैसे 5,000 सेल्फ के लिए अलग है और पेरेंट्स के 5,000 हेल्थ का अलग है, अलग दोनों अलग की मैक्सिमम लिमिट तो दोनों की 5,000 ही है। हाँ, मैक्सिमम पांच। ओके, ले सकते हैं अलग अलग? हाँ, अलग अलग। नहीं सर, अलग नहीं ले सकते सर, दोनों का मिला के 5,000 ले सकते हैं। अलग अलग बता रहे नहीं सर, एक ही है दोनों। हेल्थ चेकअप जो है इंडिविजुअल का 5,000 है, लेकिन जब आप मेडिक्लेम लेंगे, कोई इंश्योरेंस लेंगे, तो मैक्सिमम लिमिट 25,000 है। लेकिन जब आपके पेरेंट्स आ जाते हैं उसमें, तो उनका मेडिकल इंश्योरेंस प्लस इंडिविजुअल का मेडिकल इंश्योरेंस और आपका वो दोनों मिला के 75,000 है। लेकिन जब आप प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप इंक्लूड कर लेते हैं इंडिविजुअल का, तो वो लिमिट 25,000 है। उसमें आप 5,000 प्लस आपका मेडिकल इंश्योरेंस मिला के 25,000 है आपका वो। और अगर आपको पेरेंट का क्लेम करना है तो उसके लिए फिर आपको पैसे अलग से करना पड़ता है। अलग। चलिए नेक्स्ट। हेलो। हाँ जी बोले सर, एक चीज पूछनी थी सर, ये जो ATC के अंतर्गत सर जो ये छूट मिल रही है हमें सर, ये 1.5 लाख की सर, ये तभी तो मिल रही है ना जब हमें हमारा ये GPF NPS इन सबको मिला के 1.5 लाख से ऊपर हमारा टोटल बैठ रहा है। अगर सर सपोज ये टोटल हमारा 1,48,000 रुपए बैठता है, ठीक है, तो सर तो भी हमें 1.5 लाख की ही छूट मिलेगी या फिर 1,48,000 की? 1,48,000 की, 1,48,000 मिलेगा। ठीक है सर, ठीक है, थैंक यू सर। Now you can unshare the screen. Yes. तो टैक्सेशन सेशन आपका सब लोग का एक डिमांड था, कुछ लोग का डिमांड था, तो मुझे लगा कि कुछ चीज क्लियर हो गया आज, हुआ ना नहीं हुआ? ऑलमोस्ट क्लियर सर। यस सर, यस सर। ठीक है, और बाकी रहा एग्जाम का बात, एग्जाम में इतना सारे कॉम्प्लिकेटेड है, इतना सारा लेंथी क्वेश्चन नहीं आएगा, समझे? तो आपको बिल्कुल फंडामेंटली क्लियर करने के लिए टैक्सेशन वो सारे आपको दिया गया है, लेकिन एग्जाम में छोटा सा कुछ एक आएगा, जो भी आएगा आई होप कि आप कर पाएंगे। अगर ये सेशन को आप ठीक ठाक देखे होंगे या PPT भी थोड़ा देख लेंगे, तो जितना भी आएगा मैं 100% श्योर आप कर पाएंगे। एग्जाम में कभी भी इतना बड़ा नहीं आएगा सर। सर वन डाउट दैट इन दिस क्वेश्चन सो मच कैलकुलेशन इज रिक्वायर्ड, सो कैलकुलेटर विल बी अलाउड सर? नॉट दैट मैडम, कैलकुलेटर तो बिल्कुल शुरू से मना किए, अलाउड नहीं है। तो कैलकुलेटर अलाउड नहीं है, आप इतना तो मान के चलिए
कि जो इनकम ऐसे फॉर एग्जांपल इनकम टैक्स वो राउंड फिगर में दे देने से आप कर पाएंगे, फ्रैक्शन में देने से आपको कैलकुलेटर जरूरत पड़ेगा। अगर राउंड में देने से कैलकुलेटर नहीं करने से आप ऐसे तो मन मन कर लेंगे ना, 5% 10% कर लेंगे। कभी भी 5% में ऐसे ही आपको फंडामेंटली बता रहा हूँ कि 5% जब भी फाइव या 20-30 जब भी आप करते हो ना, हमेशा 10% कितना आएगा बोलिए, उसका उसका जो भी क्वेश्चन आ रहा है उसका 10% निकाल दीजिए, क्योंकि 10% ईजी होगा, एक जीरो राइट साइड में हटा देने से 10% हो जाएगा। तो आइदर आपको 5% कैलकुलेट करना है या 10 या 20-25 जो भी करना है, पहले आप 10% कर लीजिए, 10% में मिस्टेक ज्यादा नहीं होता। तो 10% आ गया तो फिर आप उसमें 5 कर लीजिए या 20 कर लीजिए। ओके, कैलकुलेटर तो मैडम आईसीआर तो मना किया, अलाउ नहीं है, तो इसलिए आपका जितना क्वेश्चन आएगा मोस्ट प्रोबेबली सारे राउंड फिगर में आएगा, ऐसे बहुत सारे ऑड फिगर जैसे में नहीं आएगा जिसमें कैलकुलेटर जरूरत पड़ेगा, मुझे जो लग रहा है। तो इसलिए मना किया कि कैलकुलेटर अलाउ नहीं है, मोस्टली राउंड फिगर में आएगा या जो आप इजिली भी कर पाएंगे ऐसे ही आएगा। सर एक चीज पूछनी थी सर, पिछले साल का एरियर अगर है, सुनिए जो पैसा आपको मिला है ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर, जो पैसा आपको मिला है उसका पर आप टैक्स देंगे, जो आपको नहीं मिला है वो तो कुछ नहीं, जो पैसा आपको रिसीव किया आपका बैंक अकाउंट में आया है या एम्प्लॉई का बैंक अकाउंट में गया है, जो पैसा अकाउंट में गया है उसका पर आपको टैक्स तो देना पड़ेगा। ओके, अब बाकी रहा एरियर का, एरियर अगर 4-5 साल रिलेटेड इन्वॉल्वमेंट है उसका कैलकुलेशन अलग टाइप का कैलकुलेशन है, तो अगर कर पाएंगे ठीक है, और किसी का हेल्प भी ले सकते हैं, वो कैलकुलेशन थोड़ा 4-5 साल का टैक्स रेट क्या था वो लेके थोड़ा करते हैं, उसमें थोड़ा बेनिफिशियल होता है। इवनिंग उसका एक फॉर्मूला भी है, वो सॉफ्टवेयर टाइप का है, उसमें डालने से वो भी आ जाता है। ओके बोलिए सर, उसका मतलब मार्च का सैलरी का कभी भी नहीं आएगा है ना? नहीं आएगा मार्च, क्यों नहीं आएगा कि मार्च का सैलरी मार्च का अंदर पेमेंट नहीं होता, आप रिसीव नहीं करते, आप 31 मार्च का अंदर रिसीव नहीं करते, आप उसको April 1st में रिसीव करते। आप ये तो मान लीजिए April 1st से 31 मार्च का अंदर एक फाइनेंशियल का अंदर आपका अकाउंट में बैंक अकाउंट में जितने भी अमाउंट क्रेडिट हुआ है सैलरी रिलेटेड, रिड्यू ऑफ जितने भी किए सारे टैक्सेबल, सारे मीन्स सैलरी रिलेटेड इनकम, आपका टीए फलाना वो तो टैक्सेबल नहीं है, आपका सैलरी जितना पेमेंट हुआ, ऑनरेरियम जितना पेमेंट हुआ, जितना एलटीसी में गए लीव एनकैशमेंट लिए, एलटीसी का टाइम में जो लीव एनकैशमेंट वो जितना लिए, ओवर टाइम लिए, या आपका चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस लिए, जैसे हमारा सिस्टम में जो होता है मैं बता रहा हूँ, एंटायर सैलरी टैक्सेबल, चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस अगर मिला टैक्सेबल, ऑनरेरियम मिला टैक्सेबल, एलटीसी का टाइम में चिल्ड्रन एजुकेशन सॉरी लीव एनकैशमेंट मिला वो भी टैक्सेबल, उतना सारे हमारा सिस्टम में जो पैसा मिलता है वो सब टैक्सेबल होता है, जो अगर वो पैसा अप्रैल 1 से लेकर 31 मार्च का अंदर आपका अकाउंट में क्रेडिट हुआ तो। ओके, मेडिकल क्लेम भी सर? हाँ, मेडिकल क्लेम में तो वो थोड़ा रेगुलर नहीं है इसलिए छोड़ दिया, मेडिकल क्लेम भी बहुत ऑफिस में मेडिकल क्लेम नहीं दिखाते, वो तो अलग अलग बात है, वो लेना पड़ेगा, मेडिकल भी लेना पड़ेगा। ओके ओके सर, तो दिन पे दिन आपका एग्जाम अभी नजदीक आ रहा है। ओके, डेट आ गया। ओके, आपका अभी एग्जाम का जोर शोर तैयारी होना चाहिए, बहुत जोर शोर तैयारी होना चाहिए, इसीलिए आपका जो भी डाउट ऐसे आ रहा है आप व्हाट्सएप में लिख सकते हैं, या ऐसा नेक्स्ट जब नेक्स्ट सैटरडे फिर क्वेश्चन होगा, एग्जाम रिव्यू सेशन होगा, नेक्स्ट सेशन में कुछ पूछ सकते हैं इसमें। और एक बात मैं आपको बोलने जा रहा हूँ, मेरा जो एक एक्रुअल अकाउंटिंग का बुक था, बुक उसमें देखिएगा जो आपका अकाउंटिंग कंसेप्ट कन्वेंशन वो जो चैप्टर है उसको थोरोली पढ़िए, आइदर वो बुक से पढ़िए या मेरा पीपीटी से पढ़िए या बाहर से कोई भी बुक ले लीजिए, 12 बीकॉम का कोई भी बुक, अकाउंटिंग कंसेप्ट कन्वेंशन वो बिल्कुल थोरोली पढ़िए, उसमें क्वेश्चन पता नहीं आ सकता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन उसमें आ सकता है, गोइंग कंसर्न कंसेप्ट, ओके, मैचिंग कंसेप्ट, एक्रुअल, वो सारे वो देखिए, वो चैप्टर थोरोली देखिए, अच्छा से देखिए, बिल्कुल आपको याद रखना पड़ेगा, क्योंकि आपको अगर आएगा क्वेश्चन में लिखना पड़ेगा आपको कि व्हाट इज मैचिंग कॉन्सेप्ट, लिखना पड़ेगा। वन सेशन कैन यू प्लीज टेक फॉर अ बीआरएस सर? इट इज ऑलरेडी इन प्लान। ओके, थैंक यू सर। पेंशन कैलकुलेशन और लीव कैलकुलेशन सर, आल्सो लीव कैलकुलेशन
Yes. Leave calculation what? Leaves are different type of leaves. No. Leave, no review session on leave will be taken. Whatever session on leave was taken, that is final. I think in examination also, this is sufficient leave. As per your request, additionally, pay fixation we may take. Pay fixation, one session we may take. BRS, I will be taking BRS, one session. Okay. And pension calculation also partly in one session, in 1 hour, I may cover. Okay. Pension calculation, pay fixation, BRS. Okay. BRS. And your auditing practical, GC Prasad sir, he will take one session. Auditing practical, one session. Okay. Baki rest of the session. क्या आ सकते हैं सर ऑडिटिंग प्रैक्टिकल में क्या सर मैं सुनिए हाँ तब तक मैं आपको ये बोलूंगा जीसी प्रसाद साहब का जितना ऑडिटिंग का था सेशन जितना भी था उनका सेशन उसको आप ठीक से पढ़ लीजिए वो ऑडिटिंग सेशन से पहले ऑडिटिंग सेशन आपका होगा फोर्थ ऑफ नवंबर सैटरडे उस दिन ऑडिटिंग होगा उससे पहले उनका जितना भी सेशन होगा उनको आप ठीक से पढ़ लीजिए पहले आज का सेशन के लिए हम श्री बिभू जी को थोड़ा थैंक यू बता देते हैं ये ओनली आज का सेशन लिए ऐसा बात नहीं कि मेरा प्रोग्राम है वो बिहाइंड द स्क्रीन बहुत हेल्प करते रहते हैं कि आपको पता नहीं है बहुत सारा मुझे जरूरत होता है जैसे कभी मेल में शेयर करना पड़ता है व्हाट्सएप में शेयर करना पड़ता है पीपीटी पीडीएफ क्वेश्चन आंसर बहुत सारा चीज होता है वो मुझे बिहाइंड द स्क्रीन मुझे भी बहुत मदद करते हैं ट्रेनिंग प्रोग्राम में बिल्कुल सिटिंग बिहाइंड द स्क्रीन एंड आज का भी जो सेशन लिए इसीलिए मैं सारे आपका पार्टिसिपेंट सारे कैंडिडेट का तरफ से बिभू जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ आप ये प्रोग्राम को थैंक यू सर या इतना 3 महीना का थैंक यू सर ओनली आप आज का सेशन लिए वो बात नहीं आप बिहाइंड द स्क्रीन में मुझे बहुत सारे मदद किए इसको मेटेरियलाइज करने के लिए ये ट्रेनिंग प्रोग्राम को प्रोडक्ट बनाने के लिए उसके लिए भी आपको बहुत बहुत थैंक यू ओके आपका भी सपोर्ट ये ट्रेनिंग प्रोग्राम में रहा है रहेगा भी आई होप ओके ऐसे बहुत सारे कुछ चीज होता है मुझे इन लोग से हेल्प लेना पड़ता है क्योंकि सारे मेरे से अकेला भी नहीं हो पाता यार ये करना है वो करना है तो ऐसा बहुत सारी चीज इन लोग से मैं हेल्प लेता हूँ तो उसमें जो बहुत लोग से मैं हेल्प लेता हूँ ही इज ऑल्सो वन ऑफ दैट पर्सन ही इज सपोर्टिंग मतलब सिंस बिगिनिंग ऑफ द प्रोग्राम टू टिल डेट ओके सो इनस्पाइट ऑफ हॉलीडे ऑल्सो ड्यूरिंग दशहरा दुर्गा पूजा दशहरा कलकत्ता उड़ीसा ह्यूज फेस्टिव बिल्कुल माहौल है फेस्टिव का ओके तो ये टाइम में वो आपका एक सेशन लिए बहुत बड़ी बात है तो आपको सबको दशहरा का हार्दिक शुभकामना सबका आप अच्छा से मनाइए ओके आपका ऑल द बेस्ट सर आपको भी हैप्पी दशहरा सर हैप्पी दशहरा आपको भी सर आप दशहरा कीजिए साथ साथ पढ़ते रहिए पढ़ना भी मत भूलिए क्योंकि देखिए दशहरा दिवाली दोनों भी मैं आपका साथ रहूंगा क्योंकि ऐसा एक शेड्यूल हम भी ले लिया कि आपका दशहरा दिवाली भी मैं आपका साथ भी रहूंगा अभी दशहरा कल से मानो शुरू हो गया कल से क्या दशहरा कल से ऑलरेडी शुरू हो गया है तो दशहरा में भी हूँ और दशहरा दिवाली तक आपका साथ रहेंगे तो मेरा ऑब्जेक्टिव यही है कि आप प्रयास कीजिए ऐसा जरूरी नहीं कि सुनिए सबको नहीं मिल सकता है कुछ पोस्ट है सबको नहीं मिलेगा कुछ लोग को मिलेगा कुछ लोग को नहीं भी मिल सकता है लेकिन ये तो ट्रेनिंग प्रोग्राम है एक ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट नॉलेज एनरिचमेंट 50 सेशन जो हुआ आप इवनिंग जब भी आईसीआर सिस्टम में रहेंगे अप टू रिटायरमेंट मुझे नहीं लगता है कभी आपको ट्रेनिंग का जरूरत पड़ेगा क्योंकि ऐसा कोई भी एक सेशन नहीं हम टच नहीं किए लीव से लेकर पेंशन से लेकर सैलरी से लेकर अकाउंटिंग से लेकर बजटिंग एडिटिंग ऐसा कोई भी चैप्टर नहीं हम टच नहीं किए तो मुझे नहीं लगता है आपको कभी सेशन का जरूरत पड़ेगा ट्रेनिंग ऐसे ही एक बड़ा ट्रेनिंग प्रोग्राम का जरूरत नहीं पड़ेगा हाँ कभी कभी ऐसे तो नॉलेज एनरिचमेंट हमेशा चाहिए तो ऐसे भी 2-3 साल में 1-2 साल में आप करते रहिए उसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है नॉलेज इवनिंग पेंशन का आज क्लास लिए या 1 महीना या 1 साल के बाद लेंगे तो कुछ दिक्कत नहीं है नॉलेज एनरिचमेंट के लिए आप कभी भी ट्रेनिंग ले सकते हैं लेकिन ये जो मेगा प्रोजेक्ट के लिए आपका करियर में मुझे नहीं लगता है बड़ा ट्रेनिंग प्रोग्राम आपको जरूरत है एक फाउंडेशन आपका हो गया ये फाउंडेशन में आपको अभी जो करना है कीजिए इवन इफ ए फाउंडेशन बेसिस में आप बाकी लोग को भी ट्रेनिंग दे सकते हैं आई होप आप इवन इफ ऐसा नहीं किसी को देंगे किसी को भी आप ट्रेनिंग खुद भी दे सकते हैं ओके सो विद दिस विश यू ऑल द बेस्ट एंड आप सबको हैप्पी दशहरा हैप्पी दुर्गा पूजा अच्छा से मनाइए अच्छा से घर में रहिए एंड
साथ साथ पढ़ते रहिए। ओके थैंक यू सर। ओके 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 थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। हैप्पी दशहरा। हैप्पी दशहरा टू ऑल। हैप्पी दशहरा। ओके थैंक यू ऑल। नाउ द टुडे सेशन इज क्लोज। थैंक यू। नहीं नहीं सब खुला करूंगा। ओके चाबी तो सिक्योरिटी दे देती। चाबी तो मुझे सिक्योरिटी दे देती।